am so happy to see you all in our church, as we all are gathered here to celebrate and share the joy and love of Christmas. This is the season which brings all happiness and joy in our heart. Our church and our pastor Yup Kaur never forgot to celebrate this happiness with all of us. Today is a very special evening for all of us, because along this festive joy, we all are honored to have some special guests. I am overjoyed to welcome our guests Mr. and Mrs. Dalduyu to visit us. They come from Denmark. We are very thankful for taking the time of the busy schedule. They both are strong spiritually and also come here to fulfill the God plans in our life and their life. They have a very special purpose. They give a real meaning of the. They really give a meaning of their job as being a servant of God Almighty. They are an inspiration for all of us, and especially for the youth of our church. We really admire their services and the way they preach. They really give us passion to be a soldier of God. We really pray for them. May God bless you abundantly. कार्पेश कहना चाहता हूँ मुक्का दो बाप उसकी आर्मिया के आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए मनुजी पैदा हुआ है यानी मसीह खुदा आमीन। यही वाली वर्स ये बच्ची इंग्लिश में सुनाएगी। गुड इवनिंग एवरीवन, माय नेम इज चेतना सिंह। लूक चैप्टर 2 वर्स 11, फॉर इनटू यू इज born this day in the city of David our Savior, which is Christ the Lord. Amen. Good evening everyone, my name is Sandhya. First of all, I would like to wish you all Merry Christmas. Today I am here to talk about Christmas. Christmas is the season of love, harmony and celebration. Every year Christmas is celebrated on 25 December. It is believed that 25 December is the birth of Jesus Christ. He is believed to be the Son of God by Christians around the world. The name of Christians comes from the Mass of Christ or Jesus. As we all know, Jesus Christ was born in a world that only knew greed, hatred, vengeance and hypocrisy. In spite of all negativity that was spreading around the world, as he grew old, he eliminated all of it and taught everyone to love each other and to be grateful. Hence we celebrate Christmas to remember Jesus. Although it is a festival for Christians to celebrate, it is celebrated everybody with great enthusiasm and joy. I would like to end my speech stating Christmas is the time to be grateful for what one has. It is the time to spend with your loved ones. It is the time to spread love and happiness. Thank you. Adam said to pass karo ki wo samne aaye aur wo aapko urdu mein speech pesh karegi. क्रिसमस एक बहुत ही खुशियां भरा और मुबारक त्यौहार है, क्योंकि इस दिन हम खुदा के प्यार को याद करते हैं कि उसने हमसे मोहब्बत की खातिर अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को इस दुनिया में भेजा। पूरी दुनिया में क्रिसमस बड़े जोश और खरोश और धूमधाम से मनाया जाता है खुदा यीशु मसीह इस दुनिया में अमन सुलह सलामती का पैगाम लेकर आए। वो इस दुनिया में गुनाह के सबक से खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आए, ताकि इंसान और खुदा का टूटा हुआ रिश्ता बहाल हो सके और इंसान को खुदा की बादशाही में दाखिल होने के लायक बनाने आए। क्योंकि खुदा ने इंसान को बनाया ताकि वो उसकी इबादत और बंदगी करे और उसके साथ हमेशा फिरदौस में सुकून करे।
यीशु ने अगर हमें सिखाया कि हम इंसान होते हुए रात भर जिंदगी कैसे गुजार सकते हैं और अपनी जिंदगियों में बाप की मर्जी को कैसे पूरा कर सकते हैं। आज क्रिसमस लोगों के लिए सिर्फ नए कपड़े पहनना, घरों को सजाना, अच्छे अच्छे खाने पकाना है। क्रिसमस हमें मोहब्बत और सुलह का पैगाम देता है। आज दुनियावी तौर पर अगर हमारी किसी से नाराजगी है तो आए इसे मसीह से सुलह करवाएं। खुदा के पाक कलाम में है, मुबारक है वो जो सुलह करवाते हैं क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। आए इस खुशियों के मौका पर सुलह करवाने वाले बने और मिलजुल कर ईद विलादत मसीह बड़ी अकीदत के साथ मनाएं। शुक्रिया। जो कोई खुदा की तरफ से है वो कभी बेकसूर ना होगा। आमीन। मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मेरा नाम कृष्णा साबर है। मैं आपके सामने एक वर्स पेश करूंगा। ये ना पहला बाब उसकी 14 आयत और खुदा और कलाम में जैसे हुआ और फजल और सच्चाई से महमूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका अच्छा दिला देखा जैसा बाप के इकलौते का दिला। आमीन। आए हम सब मिलकर खुदा के हजूर अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटा, रूह कुदस के नाम पे आमीन। मुकद्दस खुदा, मकसों के हामी खुदा, मेहरबान खुदा, मैं तेरा शुक्र बजा लाता क्योंकि तू पाक खुदा है, हमेशा खुशी देता है। सो आज मेरे पाक खुदा तेरा शुक्र बजा लाता हूँ इस बात के लिए ताकि खुदा जो तूने हाँ हमारे बिशप अय्यूब सावर साहब को हाँ खुदा एक खुशियों से खुदा हाँ नवाजा ताकि खुदा तू ही जिंदा खुदा है बेटे दाऊद को और उसकी मिसेज को खुदा तेरे हाथ उठ देते हैं और ब्लेस करते हैं ताकि खुदा इसे बरकत पर बरकत देना ताकि तू ही जिंदा खुदा है। खुदा हम सबको ये तफीक देना ताकि हम सब हाँ तेरे कदमों में झुके और तेरा ही डर तेरा खौफ मनाए ताकि खुदावंद पाक खुदा जो कि तू जिंदा खुदा है तेरे पाकला में लिखा है क्या ही वो खुशनुमा कदम है जो अच्छी चीजों की खबर लाए। मुकद्दस खुदा और तेरे पाकला में लिखा है कि जिस घर में जाओ उस घर की सलामती चाहो। खुदा इस घर की सलामती चाहता हूँ और खुदा बिशप साहब को बाजी को इनके बच्चों को तेरे हाथ में देते हैं। खुदा ब्लेस करना, मेरी दुआ को सुन और कबूल कर मानता हूँ तेरे प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह के वसीला से। आमेन।
Matthew chapter 1 verse 21. She will give birth to a son and who are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins. Amen. मत्ती पहला बाप उसकी 21वीं आयत। देखो एक कुंवारी हमला होगी और एक बेटा पैदा होगा और वह उसका नाम यीशु रखेगी, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके नाम से निजात देगा। आमीन। चल तो दावत दूंगी कि वो भी आए। Everyone, my name is Shailin Shana. 1 John chapter 5 verse 11. And this is the testament God has given us, eternal life, and this life is this in this Son. Amen. Pehla Yohanna 5 bab 11. Aur wo wahi ye hai ki khuda ne hame hamesha ki zindagi bakhshi aur ye zindagi uske bete mein hai. Amen. Good evening everyone, my name is Anandya. Romans chapter 15 verse 13. Now the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may abound in hope through the power of the Holy Ghost. Amen. Romans 15 bab uski 13 ayat. Khuda jo umeed ka chashma hai tumhe imaan rakhne ke baad sari khushi aur itminaan se mamool kare, ताकि रूह कुदस की कुदरत से तुम्हारी उम्मीद ज्यादा होती जाए। आमीन। हम सबके रोल नंबर लेते हैं। शिता नंबर 1, यस बॉस। शिता नंबर 2, यस बॉस। शिता नंबर 4, बॉस। शिता नंबर 5, यस बॉस। शिता नंबर 5 कहां है? वो चले गए क्या? शिता नंबर 6 वो भी कहां है? वो भी चले गए। चलो तुम सब मुझे अपनी अपनी शैतानियाँ बताओ जो तुम लोगों ने बनाई थी। शैतान नंबर 1, पहले तुम अपनी शैतानी बताओ। मैंने चोरियाँ करवाई, लूट मार करवाई, डाके डलवाए। ये कौन सी बड़ी बात है, ये तो कोई भी कर सकता है। और चोरियाँ करवाओ और लूट मार करवाओ और बैंक लगवाओ, बैंक जो मैं तुम्हें 2 नंबर देता हूँ। शैतान नंबर 2, तुम उठ के अपनी शैतानी बताओ। लोगों को शराब पिलाओ और जुआ खिलाओ, ये कौन सी बड़ी बात है। और लोगों को शराब पिलाओ और लोगों को दारू पिलाओ, सबको फुल फुल शैतानी करवाओ, ये तो बहुत छोटा काम। बैठ जाओ। शैतान नंबर 3, तुम उठ के अपनी शैतानी बताओ। मैंने सबका टाइम बर्बाद किया। सबका टाइम बर्बाद किया और लोगों का टाइम बर्बाद करो, ये कौन सी बड़ी बात है, ये तो बहुत छोटी बात बड़ी बात। मैं भी अपना टाइम बहुत बर्बाद करता हूँ, क्योंकि मैं काम नहीं करता। बैठ जाओ। 3 लोग। शैतान नंबर 4, तुम उठ के अपनी शैतानी बताओ। मैंने घर में मैं अभी भी की लड़ाई करवाई। वाह क्या बात है, इसने घर में भी अभी भी की लड़ाई करवाई। कुछ सीखो इससे, ये बहुत छोटे मोटे काम तो कोई भी कर सकता है, हालांकि मैं भी कर सकता हूँ। वाह बहुत धन्यवाद, शाबाश। मैं तुम्हें 10 में से 10 देता हूँ। बैठ जाओ, ऐसी शैतानियाँ क्या करो। और तुम लोग इससे कुछ सीखो, इतनी छोटी छोटी शैतानियाँ लेकर मेरे पास आते हो, तुम लोगों को तो 1 नंबर भी नहीं देना चाहिए। चलो चलो, मैं तुम सबको नसीहत देता हूँ कि शैतानों का काम ये बिल्कुल नहीं होता कि लोगों को सही राह पर चलना सिखाना। हम लोगों का काम यही होता है लोगों को चोरियाँ करवाना, डाके डलवाना और लूट मार करवाना। तो ठीक है, चलो वो भी किधर है, वो भी क्यों नहीं है? वो उसी के काम करने गए। चलो अच्छी बात है, अब हम अपना आज का काम करते हैं कि हमने आज के दिन में खुदावन के लिए कितना काम किया। रोल नंबर 1, तुम बताओ तुमने आज खुदा के लिए क्या किया? मैं लोगों को चोरी करने से डाके डालने से मना किया। सच में तुमने बहुत अच्छे काम किए। देखो खुदा को कितनी खुशी मिली कि तुमने वहाँ पर जहाँ चोरी हो रही थी उन्हें रोका और बताया कि चोरी नहीं करनी चाहिए। तुमने बहुत अच्छा काम किया, खुदा तुम्हें बहुत बरकत दे। बैठ जाओ। रोल नंबर 2, तुमने आज खुदा के लिए क्या किया? दारू पीने से रोका। बहुत अच्छा काम किया। कितने लोग हैं इस दुनिया में जो जुआ खेल कर और शराब पीकर अपनी फैमिली को दुखी और परेशान करते हैं, तुमने उनको बताया और कलाम में भी लिखा है कि हमें नशा नहीं करना चाहिए। तुमने बहुत अच्छा काम किया, खुदा तुम्हें भी बहुत बरकत दे। बैठ जाओ। रोल नंबर 3, तुमने आज क्या किया? मैंने लोगों को वक्त पर बात करने से रोका। बहुत अच्छा काम किया। कितने लोग हैं इस दुनिया में खासतौर पर नौजवान नस्ल जो अपना वक्त पर बात करते हैं, इधर उधर के कामों में दुआ नहीं करते हैं, उनका कोई काम नहीं करते, लेकिन तुमने लोगों का वक्त बर्बाद उनका वक्त बर्बाद होने से बचाया। तुमने बहुत अच्छा काम किया, खुदा तुम्हें भी बहुत बरकत दे। बैठ जाओ। रोल नंबर 4, तुमने आज खुदावन के लिए क्या किया? मियां बीवी का झगड़ा हो रहा था, वहाँ मैंने उनको यीशु के बारे में बातें बताई और उनको समझाया कि झगड़ा नहीं करना चाहिए। कलाम में साफ साफ लिखा है जो झगड़ा करवाता है वो गलत है। तुमने बहुत अच्छा काम किया। हम देख रहे हैं कि शैतान किस तरह खानदान के खानदान तबाह कर रहा है। तुमने उनके दरमियान रहकर उनको दिखाया कि खानदान मतलब एक खानदान
जब इकट्ठा होता है तो तभी उसकी मतलब एक पावर होती है। तुमने इनके दरमियान रहकर बहुत अच्छा काम किया, तुमने खानदान को टूटने से बचाया, तुमने बहुत अच्छा काम किया। खुदा तुम्हें, हमारा काम ये है कि हमको लोगों को अच्छे राह पे चलाना है। क्रिसमस का मतलब ये नहीं कि आधी आधी रात तक शराब पी कर हंसी मजाक कर कर क्रिसमस मनाया जाए। क्रिसमस का मतलब ये होता है कि हमें लोगों में खुशियाँ प्यार मोहब्बत बांटना चाहिए। शुक्रिया, जोरदार काम। तेरी दूरी में जो कर खुदा अपनी जिंदगी में से तेरे नाम को छुपा दे सके। खुदा इस प्रोग्राम के हवाले से खुदा जो क्रिसमस की वजह से खुदा सजाया गया, क्योंकि आप सब जानते हैं खुदा इन सारी बातों को, क्योंकि तेरे लोग हैं, तेरे खून से खरीदे गए हैं। ये एक पैशन है इंसान का कि जितनी देर जिंदों की जमीन पर खुदा वो तुझे जिंदगी गुजारे खुदा, और खुदा ये तेरा फजल है उनके लिए जो हमेशा तेरे लोगों में नजर आता रहता है। आका तेरे पुत्र खुदा, तेरे लोगों ने खुदा बचपन ही से खुदा ये सीखा इस बात के लिए, जैसे आज टैपलो के जरिए से, अदर बापों के जरिए से, सब स्कूल के जरिए से खुदा हम जानते हैं और अपनी जिंदगी में से तेरे नाम को जलाल देते हैं, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है रब्ती करेगी इबादत एक पीढ़ी जड़ी आवेगी। यानी बचपन ही से तूने ये फजल बख्शा ताकि ये इंसान तेरी इबादत कर सके और तेरी मर्जी को पूरा कर सके और तेरा रहम उन पर होता रहे। इस बात के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। बाकी वक्त में तेरा पाक को हमारी पास की मेहरबानी करे यीशु मसीह के नाम से, आमेन आमेन हालेलुया। तर्जमे के लिए क्योंकि या नहीं था बहन आना था लेकिन नहीं आ सकी, तो लिहाजा वो आज कलाम नहीं सुनाएंगे लेकिन कुछ बातें शेयर करेंगे। इसके बाद मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये इतना लंबा सफ़र करने के बाद, क्योंकि आजकल क्योंकि शार्ट है तो जहाज में टिकटें नहीं मिल रही और जगह नहीं मिल रही, लोग बड़ी मुश्किल में हैं। ये बड़ी मुश्किल से इन्होंने ये पकड़ी, वो भी फ्लैट जो पीआई की थी और उसका वैसे किरदार भी बड़ा अच्छा है, उसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम थकावट और उसकी वजह से तबीयत भी थोड़ी नासाज, तो वो तो नहीं आना चाहता था। तो हमने कहा कि यार हमने इतना मेहनत किया है तो आप मेहरबानी अगर हो सके तो आप जरूर पार्टिसिपेट करें, क्योंकि सभी आपको मिलने के लिए आएंगे तो फिर ज़रूरी है कि आपका होना लाजमी है। वो बड़ी मुश्किल, अभी देखें वो बैंडेज लगी हुई हाथ पे, कल भी हम हॉस्पिटल में थे चेक करवाने के लिए गए थे, तो ये रेस्टलेस की वजह से और भूख की वजह से प्रॉब्लम हुई, ताकि यहाँ पर कोई पानी की वजह से हो गया तो ये प्रॉब्लम भी सुन, लेकिन फिर भी हम शुक्रगुजार हैं इसने टाइम दिया। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि असल जो मिनिस्ट्री के बानी हैं, जो मिनिस्ट्री को चलाने वाले हैं, वो दाऊद भाई हैं और इन्होंने बड़ी स्ट्रगल की इस मिनिस्ट्री के लिए, और जो आज हम इस जगह पे बैठे हैं इतनी स्ट्रगल की और कैसे मिनिस्ट्री को उसने आगे बढ़ाया, तो हम इस बात को भूल नहीं सकते। हमारी भी स्ट्रगल है लेकिन हमारी स्ट्रगल हमारे लेवल से है, इस तरह हम काम करते हैं उसके मुताबिक। पाकिस्तान में आप जितनी मर्जी दयानदारी के साथ काम करें तो आप स्ट्रगल समझते हैं कहाँ तक जाती है। हमारी मेहनत और प्लस उसकी मेहनत जब मिल गई है तो खुदा के जलाल के लिए रंग लाई है और लोगों के लिए बाइस बरकत बन रही है। और मैं ये कहता हूँ कि वो आप ही नहीं रहते, ये हमने फोर्स किया है उनको भी, आप जरूर क्रिसमस है तो आप यहाँ पर मनाएं। तो ये बात बंदा है जिसको जिस पर खुदा का स्पेशल फजल है, और मैं ये कहता हूँ कि एशिया के मुल्क के अंदर और
यूरोप के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर ही जहां जहां भी इसका नेटवर्क है और लोग इसे जानते हैं और स्पेशल ब्लेस बंदा कहते हैं। और ये बात बंदा है कि यूरोप का नेशनलिटी लेना मतलब 9-9 साल लग जाते हैं, फिर भी कैंसिल कर देते हैं, बस कर वापस भेज देते हैं और 2 महीने में इसे यूरोप की नेशनलिटी मिली है। तो ये स्पेशल, और जब फॉरनर लोग ये सारी बातें देखते हैं तो वो कहते हैं यार आप बिल्कुल ब्लेस बंदे हैं। और वहाँ पे रेंटेड घर लेना एक बंदे के लिए बड़ा मुश्किल है, तो ये वहाँ पे लोग कमरे ढूंढते हैं कि किसी फैमिली के साथ मुझे कमरा मिल जाए जहाँ पे हम रहें, पैसे कमाएं और पाकिस्तान या अपने मुल्कों में भेजें। लेकिन ये स्पेशल फजल था इस बार, इसने पूरा घर लिया हुआ है, यानी 2 बेड का घर लिया है जिसमें अपने भाइयों के लिए, भाई और बहन के लिए भी अरेंज किया है कि जब वो हमारे पास आए या हम इसके पास जाएं तो वो जगह हमें ढूंढनी ना पड़े बल्कि हम एक ही घर में रहें सब मिलकर। तो ये बड़ी जबरदस्त बात है और सारे फॉरनर वहाँ पे हैरान है। रात को बाबा जी को बता रहे थे कि लोग पैसे मांगने जाते हैं, हम वहाँ पे फॉरनर्स को पैसे देते हैं, यानी वहाँ पे लोगों को पैसे देते हैं। और ये बड़ी लंबी स्टोरी है, वो कभी यहाँ पर ही है, वो बताएंगे आपको किस तरह वो खिदमत करते हैं स्ट्रीट के अंदर, गलियों के अंदर, और चैनल के जरिए से, और बड़े बड़े लोग उसके वसीला से तौबा करते हैं, निजात पाते हैं और फिर उसके पीछे चलते हैं। तो आज वो हमारे दरमियान है, तो मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी फैमिली का, तो और बुआ जी की फैमिली का, वो भी हमारी फैमिली है, मेरी ही है। तो ये सब जितने भी आदर कलीसिया सबसे पहले हमारी फैमिली है, ये सब जो यहाँ पर मौजूद हैं उन सब का मैं शुक्रगुजार हूँ। मैं शुक्रगुजार हूँ भाई अनूप फयाज साहब का, आपको जगह पीछे मिली है, मैं माफी चाहता हूँ, आप हमारे दिल में हैं। और भी दोस्त जिनको जगह पीछे मिली है क्योंकि जगह के हिसाब से कॉम्पिटेट नहीं कर सके, ये आपके चर्चा है, आप इधर आ जाए मैं पीछे चले जाने की बात है, ये पास्टर आपको फर्क ही नजर आएगा। हमारे लिए सब इक्वली है, हम सब के लिए प्यार करते हैं, खुदा आप सबको बरकत दे। तो सो आप मरहला वेलकम करते हैं। मैं और मेरी वाइफ बात कर रहे थे घर में बैठे, तो हमने कहा कि आज क्रिसमस का डिनर है तो क्या बनाया हो, तो पता लगा मछली बनाई है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, मैं जिस चर्च में जाता हूँ ना भाई, 60 करोड़ का चर्च है वो, कितने करोड़ का, 60 करोड़ का चर्च है वो, और वो हमें क्रिसमस डिनर तो क्या देते हैं, ब्रेड के साथ चाय। कितने करोड़ का चर्च है, 60, 7 नहीं कह रहा, 60 करोड़ ब्रेड के साथ चाय देते हैं। आप लोगों को ये जो मिले हैं ना बिशप यूब और उनकी वाइफ, एक किस्मत वाले हो, सुधर जाओ, इससे पहले मैं इनको ले जाऊं, ठीक है, ये मछलियां खवाते हैं आपको क्या क्या, मैं कहता हूँ यही पैसिंग कर सकते हैं, और ये इनको किसी गोरे ने पैसे नहीं दिए, ये सबसे बड़ी बात मैं बता रहा हूँ। और ये चीजों को जेब से निकाल दे, गोरा पैसा देगा तो कुछ चलेगा, ऐसा नहीं होगा। अब बादशाह के बच्चे हैं तो आप कुछ कर सकते हैं, तो आप बड़े कुछ किस्मत हैं, आपने घरों में जाके ना आज इन दोनों मियां बीवी के लिए दुआ करें, ठीक है, और इंसान के बच्चे मान जाए इनके साथ, ठीक है, क्योंकि ये आपको जो है ना ये गोल्ड मिला हुआ है इस टाइम पे, तो ज्यादा तंग किया तो मैं ले लूंगा गोल्ड को, ठीक है। तो ये मछियां जो है ना ये मछियां मान दो जानिए था, ठीक है, आप सबको बड़ी बरकत दे बाबा जी, थैंक यू, यू साहब, पीटर साहब, यू आर अमेजिंग मैन, कीप ग्रोइंग अप, फैंटास्टिक, आई एम सो हैप्पी टू सी योर ग्रोथ, यू नो, एंड गुड टू सी यू ऑल। मेरे वो जिसे कह लो मैं दादा ही कह सकता हूँ इनको, तो इज बड़ी ऑनर, सच ऑनर टू हैव यू। आप सबको देख के आज बड़ा अच्छा लगा, और खुद आप सबको बड़ी बरकत दे। और एक बार फिर कहना चाहूंगा, मच्छियां जो बचती है ना इनका हार्ट बहुत अच्छा है, इसलिए मच्छियां पकती हैं। तो आपको क्या मिले हुए हैं, तो गोल्ड मैं ले जाऊं, फिर मैं पक्का पक्का ले जाना फिर अगले साल, नहीं, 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 नहीं।
तो सुधरना फिर 25 तारीख को जब क्रिसमस मीटिंग होगी, मैं इसे पहला सोच रहे थे हम हेल्थ के ऊपर बात करें, ठीक है। 25 तारीख को हम कलाम बड़ा सुनते हैं क्रिसमस वैसे ही है, लेकिन इस पर हम हेल्थ के ऊपर बात करेंगे, ठीक है। सब आना, अपने साथियों को लेकर आओ, हम हेल्थ के ऊपर बात करेंगे रूहानी तौर पे और जिस्मानी तौर पे हम किस तरह कामयाब हो सकते हैं, ठीक है। तो आप सभी आना 25 को, और 25 तारीख को ये जो टीम है, जितने वर्कर्स हैं हमारे वॉलंटियर्स हैं, आप सबको गिफ्ट मिलेगा, आज नहीं तो 25 को जरूर मिलेगा। और चर्च को एक स्पेशल गिफ्ट मिलेगा, बाइक मिलेगी एक चर्च को, ताकि हमारे बंदों को तंगी ना हो बाइक की, ठीक है। उसके बाद खुदा ने चाहा तो कितने कहते हैं जगह थोड़ी पड़ गई है ये, कितने कहते हैं जगह थोड़ी पड़ गई है, तो साथ वालों को मनाओ फिर अगले साल पकड़ते हैं जगह, उनको कहो कि भाई जगह दे, साथ वाले बैठे रहने इधर सामने अगली लाइनों पे, ये साथ वालों मानो खुदा का घर बड़ा बनाते हैं सब मिलके, ठीक है। और मैं कहता हूँ अगले साल तक कुछ आगे पीछे ले लेते हैं, ठीक है, और चर्च को बढ़ाते हैं, तैयार है सब। Yes. को बहुत बरकत दे, मेरी क्रिसमस हमारी तरफ से 25 तारीख को आप लोगों को स्पेशल हेल्थ की पर टीचिंग देंगे, ठीक है, बड़ा मजा आएगा 25 तारीख, ठीक है। गॉड ब्लेस यू। अभी हम इनको वेलकम करेंगे, तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा बुकों के लिए, क्योंकि लेकिन इससे बेहतर यह है कि मैं दावत दूंगा यूनुस साहब को, मेरे बड़े भाई भाई को दें, और सब जो है वो इज़बेला को देंगे, तो बुलाते हैं दोनों को। ये इनको दो जी जी, और उसके बाद तमुल आरफ आरफ आए आए पकड़ा दे जरा, और उसके बाद एक बुका है दुनिया ते जाके रुवाने बचौनिया, दुनिया ते जाके रुवाने बचौनिया, यीशु वासे नच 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 के तो मन पौनिया, यीशु वासे नच नच तो मन पौनिया, यीशु वासे नच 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 के तो मन पौनिया, यीशु वासे दुनिया ते जाके रुहाने बचौनिया, दुनिया ते जाके रुहाने बचौनिया, यीशु वासे नच
के तमाला पौनिया यीशु वास्ते नच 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 के तमाला पौनिया यीशु वास्ते ना सत ना ते ना सतकना ना सत ना ते ना सतकना गीत गाने रब देते दारू वांगु नचना गीत गाने रब देते दारू वांगु नचना हाथ चुक चुक तालियां बजारिया हाथ चुक चुक तालियां बजारिया यीशु वास्ते नच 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 के तमाला पौनिया यीशु वास्ते मैं दावत दूंगा आपकी जोरदार तालियों में हमारे सबका एमबीए स्किल मार्कस कोकर साहब आए थे और उनके साथ चेयरमैन इश्तियाक साहब हैं उनको भी दावत देता हूं वो भी हैं बाबा फुलबूस साहब वो भी हैं आगे अजमल खोकर साहब आप भी आ जाएं अरशद तेजा साहब पीटर नेमस साहब आशिक साहब गिल साहब और रूप फयाज साहब एडवोकेट वो भी आ जाएं आप तो मैं दरख्वास्त करूंगा इंतजामिया से जितने दोस्त हैं वो सभी माला लेके आएंगे और हम आपकी जोरदार तालियों में इन्हें वेलकम करके माला पढ़ाएंगे माला लेके आएंगे भाई लूक प्यास साहब आ जाए साहब को चेयरमैन साहब को पीटर नेमस साहब को आपकी जोरदार तालियों में प्रेज़ द लॉर्ड ये हमारे खूबसूरत भाई हैं डॉक्टर सुधाकर साहब आप भी आ जाओ नुकसान बुक कर आशा क्या आप लोग खुश नहीं हैं? मैं समझता हूं कि आप लोग इतने खुशकिस्मत लोग हैं कि आपसे मिलने के लिए दाऊद भाई स्पेशल इतना सफर करके 24 घंटों को आपके पास आए हैं तो तालियां बजा के बताएं ना मेरी दाऊद भाई से गुजारिश है वो सामने आ जाए प्लीज अपनी मिसेस के साथ और हमारी बुजुर्ग माँ भी आ जाए खाल साहब आप भी आ जाए प्लीज तालियों से पता लगना चाहिए कि नहीं लगता है आपको खुशी नहीं है दाऊद भाई की उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात कही है कि मैं अपने वालिदैन को यहाँ से लेके चले जाऊंगा फिर आपको बरकतें नहीं मिलेंगी कौन कौन बरकतें लेना चाहते हैं ऐसे नहीं तालियां बजा के बताएंगे मैं समझता हूँ कि आप बहुत ही खुशनसीब लोग हैं सारे भाइयों का भाई तारक जुवेद के लिए और जितने मेरे भाई आशिक हैं भाई सारे जितने मेरे भाई हैं जितने बहन भाई हैं जिन्होंने दाऊद के आने के लिए बड़ी तैयारी की है आज उन सब के लिए मैं शुक्रगुजार हूँ और अपनी प्यारी कुवैर के लिए अपनी रोमा जी के लिए अपनी किरण के लिए अपने वो शान के लिए मौला के लिए भाई आरफ के लिए आज जितनी भी टीम है उन सब के लिए शुक्रगुजार हूँ कि मेरी टीम ने बड़ा अच्छा काम किया है दाऊद भाई के आने में सारी कलीसिया ने बड़ी खुशी की है और सब के लिए मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा ऐसे मौके सबको दे और खुदावंद का फजल है कि खुदा ने मुझे अच्छा साथी अच्छे खूबसूरत लाद दी है दो बेटे और दो बेटियां दी हैं आज मारिया और जब नहीं मौजूद थे तो मेरे घर में भी आंसू आते रहे अब भी आते रहे और मुझे उनकी वजह से मैंने वलीमा नहीं किया मैं क्यों मेरे बच्चे आएंगे तो फिर मैं वलीमा करूँगी ये हमारा वलीमा नहीं है ये एक छोटा समराना प्रोग्राम है जब वलीमा करेंगे मैं अपनी सारी कलीसिया को अपने सारे सारे खानदानों को और दूर और नज़दीक के बहन भाइयों को सबको मौका देंगे और दिल से वेलकम करेंगे दाऊद भाई लिए और ज़ुबैला बेगम लिए ज़ोरदार तालियां बजा देंगे और सारियां तालियां मेरी कलीसिया लिए भी होंगी सारियां तालियां मेरी क्वैर लिए होंगी सारियां तालियां इंतजामिया और सिक्योरिटी के लिए होंगी
ये खूबसूरत भाई इंद्रास भाई लीम ये भाई दानिश सारे मेरे बेटियां बेटे बहुत अच्छे ने और सब मिलकर काम करते हैं और सारा जलाल आज मेरे यूसुफ को मेरा दिल शादमानी से भरा हुआ है और जितनी भी बातें इनके बारे करूं मेरे लिए उतनी कम है और शुक्रगुजार हूं मैं सबके लिए कि जिन्होंने ये मिलके सामने काम किया थैंक यू बोलो खुदावंद यीशु मसीह की हालेलुया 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 बोलो खुदावंद यीशु मसीह की अल्लाह योना उसका चार बाप उसकी दसवीं आयत यहाँ पर लिखा है कि मोहब्बत इसमें नहीं कि हमने खुदा से मोहब्बत की बल्कि इसमें है कि उसने हमसे मोहब्बत की और हमारे गुनाहों के कफारे के लिए अपने बेटे को भेजा। यहाँ पर क्लियर एक बात लिखी है कि ये मोहब्बत नहीं है कि हम थोड़ा वक्त गुजारने के बाद रिस्पॉन्स मांगे। हमारी खुदा के साथ ये मोहब्बत है कि जब कलाम की बारी आती है तो हम सुनना नहीं जाते। जिसके बारे में कहता है इंसान रोटी के बगैर तो जी सकता है लेकिन कलाम के बगैर नहीं जी सकता। जिसके बगैर बंदा जी नहीं सकता तो उसको हम सुनने के लिए तैयार नहीं। इसका मतलब है हमारे साथ वो परफेक्ट मोहब्बत नहीं है। तो खुदा ने ऐसा नहीं सोचा, खुदा ने ये नहीं सोचा कि ये मैं दोहराऊंगा ये बात दोबारा क्योंकि आज मेरे अजीज भी यहाँ बैठे हुए हैं बहन भाई सब आप सभी जानते हैं कि हमने हर बात में सबसे ज्यादा अफजल दर्जा खुदा को दिया है यानी टाइम खुदा को दिया है और इस घर से नहीं दिया कि किसी लालच के तहत हम इसमें ग्रोथ करें। हमने इसलिए टाइम दिया कि उसने हमारे साथ वो मोहब्बत की है उसका भी दिल करता था और उसने बाप को कहा भी हो सके तो ये प्याला मुझसे डल जाए। यहां पर हर इंसान चाहता है कि मैं जीऊं ऐश की जिंदगी जीऊं और उस ऐश के लिए बड़े जतन करता है और ऐसे ऐसे काम कर जाता है ऐसे ऐसे काम कर देता है जो इंसान को करने रवा नहीं है जिससे मोहब्बत जाहिर नहीं होती। मोहब्बत जाहिर उस वक्त होती है जब कोई अपना गवाता है और दूसरे का सुवारता है। अब अपना स्वार्थ है और दूसरे का स्वार्थ नहीं है। बाप ने ये प्लान किया ये इंसान जो मुझे छोड़ गया है नाफरमानी की है इसने इसको उसके मुताबिक बदला दूं लेकिन खुदा ने ऐसा नहीं किया। आज इंसान ऐसा करते हैं जिस तरह कोई बर्ताव करता है उसके मुताबिक उसी तरह का बर्ताव करते हैं ये इंसानी फितरत है लेकिन खुदा की फितरत फर्क है वो एक मोहब्बत है। और उसने कहा कि ये जो इंसान जिसको मैंने अपने जैसा बनाया है वो क्वालिटियां इसमें से देखना चाहता है। खुदा आप में से और मुझ में से वो क्वालिटियां देखना चाहता है कि जो क्वालिटी खुदा अपने अंदर रखता है वो अपने बंदा के अंदर भी देखना चाहता है। और इसी वजह से उसने अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा ताकि हमारे जो गुनाह थे उसका जाला की और चीज नहीं कर सके थे ना कोई शरीयत ना कोई कुर्बानी ना हमारे नेक काम। और अमीर आदमी जब यीशु के पास गया तो क्या यीशु से ने कहा उसने कहा कि तू जा ये काम कर उसने कहा ये तो हम बचपन से करते हैं तो मैं हमेशा की जिंदगी पाना चाहता हूँ यानी खुदा के साथ रहना चाहता हूँ जिसके लिए उसने वादा किया जहां पर मैं होगा वहां पर तुम भी होगे तो हमेशा उसके साथ रहने के लिए कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। और मैं ये कहता हूँ कि आज आपके सामने ये दाऊद भाई भी बैठे हुए हैं मुझे भी टेम्परेचर है
और सुबह का अभी मैं बाबा जी जान गए कि मैं अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक कपड़े चेंज किए हैं, वो भी इधर इस घर में, मैं उधर गया भी नहीं हूँ, लेकिन मैं सारा दिन काम करता हूँ। ये नहीं कि बहाना लगाया कि हम किसी कोई प्रोग्राम को कोई कम कर दें या प्रोग्राम के अंदर कोई एडिट कर दें, ये हमारी कमिटमेंट खुदा के साथ है। ये खुदा के साथ हमने प्रॉमिस किया है, हम किसी के साथ प्रॉमिस नहीं करते, क्योंकि खुदा ने हमारे साथ प्रॉमिस किया। जब हम गुनाहगार थे तो हर वक्त पर उसने अपने बेटे को हमारे लिए कुर्बान किया ताकि हम हमेशा की जिंदगी पा सके, यानी इस दुनिया के अंदर एक बेहतर जिंदगी गुजार सके। आज लोग बेहतर जिंदगी गुजारना तो चाहते हैं लेकिन मसीह में नहीं गुजारना चाहते। खुदा मसीह में बेहतर जिंदगी देखना चाहता है, उसमें बेहतर जिंदगी देखना चाहता है, और उसके लिए यहाँ पर ये बड़ी वर्ष है कि ये मोहब्बत इसमें नहीं हमने की है, हमारी नेकियां तो गंदी धज्जियों की मानद है, हम तो कुछ काम कर ही नहीं पाए, ना हमारी कोई क्वालिटी है, ना हम इस काबिल थे। ये ऐसा नहीं हो सकता। हालेलुया, ये ऐसा होता नहीं है लेकिन मैसेज के अंदर। लेकिन मैं अभी एक आपको बात बताता हूँ, एक स्टोरी मैं सुनाता हूँ दाऊद भाई, थोड़ी सॉरी मैं थोड़ा एक स्टोरी आपको, क्योंकि तबीयत डिस्टर्ब है तो वो चाहते हैं रेस्ट करना, लेकिन सुने सुने। कोई आदमी था और उसने उसको अबलीस बड़ा परेशान करता था, अबलीस काफी परेशान करता था, और उसने एक दिन यीशु को कहा कि तू मेरे घर में आ, मैं तुझे दावत देना चाहता हूँ ताकि मेरा छुटकारा हो जाए, मेरी मखलसी हो जाए इस पुलिस से, जान छूट जाए। लेकिन वहां पर उसने क्या किया, यीशु को घर तो बुला लिया, तो उसने कहा कि हाँ मैं रहूंगा कहा, तो उसने कहा मैंने आपके लिए रहने का बंदोबस्त किया हुआ है। उसने कहा ऊपर मेरा पोषण है और उसके अंदर एक खूबसूरत कमरा है, यीशु जी मैं वो आपको दूंगा। तो उसने क्या किया, वो यीशु मसीह को ऊपर ले गया और यीशु ने कहा शुक्रिया आपने मेरे लिए फिक्रमंदी की और मेरे लिए जगह तैयार की, अपने घर में जगह दी। उस कमरे में जब यीशु रहना शुरू हो गया तो आम रूटीन के मुताबिक जो पुलिस उसे आकर डिस्टर्ब करता था, फिर अर्ली मॉर्निंग आया और उसने दरवाजा नॉक किया और उसने आकर फिर स्टाफ ने कहा कौन है, उसने कहा तो यीशु मेरे घर में, अब तो पुलिस आ नहीं सकता। लेकिन वो पुलिस फिर उस घर में चला गया, उसने कहा यीशु को वाजे लगाई, यीशु जी नीचे आओ देखो पुलिस आ गया, मुझे ये ऐसे है वैसे है, लेकिन उसने सुनी ना, इग्नोर किया उसने, वो कोई बात नहीं सुनी। अब जब टाइम गुजर गया, वक्त गुजर गया, तो क्या हुआ, दूसरे दिन फिर गुजरा, यीशु आया उसको, उसने कहा कि रात को मुझे फिर कल पुलिस ने बड़ा डिस्टर्ब, किसने कहा मैं तो नहीं कुछ कह सकता, मुझे तो उन्हें एक कमरे में बाउंड किया हुआ है, सारा कुछ पोषण तेरे पास है, तू उसको दावत देगा तो वो आपके घर में जितनी मर्जी फिर सकता है, मैं तो नहीं रोक सकता उसे, मेरे पास तो एक कमरा है, मैं वहां आता हूँ वहां रहता हूँ, वहां पर वो नहीं आ सकता, मेरे पर वहां पे आ जाए वहां पे पुलिस नहीं आएगा। खैर उसने क्या किया, ऊपर वाला सारा पोषण यीशु को दे दिया, कह रहे आप सारा पोषण रख ले ताकि मैं बच जाऊं। फिर ऐसा अगले दिन आ गया, फिर दूसरे दिन यीशु को यही सवाल किया, उसने कहा कि आपके होते हुए मुझे फिर पुलिस ने बड़ा तंग किया, उसने कहा ठीक है तंग किया है लेकिन मेरे पास सुपर वाला हिस्सा है, नीचे वाला हिस्सा तो आपके पास है। अब लास्ट टाइम फिर जब उसने कहा कि जब मजबूर हो गया, ये थोड़ी लंबी स्टोरी मैं शॉर्ट करता जा रहा हूँ, जब मजबूर हो गया तो उसने क्या किया कि आपके कहने लगा, यीशु मसीह को कहने लगा कि मैं सारा घर तुम्हें देना चाहता हूँ, मैं सारा कर देना, मैं तंग आ गया पुलिस से। ये थी उसकी एक मोहब्बत जो वेट कर रहा था यीशु मसीह, वो हमें शॉर्ट नहीं देखना चाहता, वो मुकम्मल पाना चाहता है, सिर्फ चंद चीजों के लिए नहीं, कामों के लिए नहीं, चंद पैसों के लिए नहीं, वो हमसे जिंदगी चाहते हैं, क्योंकि उसने अपनी जिंदगी हमारे लिए कुर्बान की है, अपना पेश किया है, वो इंतजार करता कि आप पेश करें। तो फिर जब लास्ट टाइम वो दोबारा पुलिस आया तो उसने नॉक किया तो पीछे यीशु उसके खड़ा था, तो उसको बुलाता रहा अब तू आगे नहीं आ रहा, उसने कहा अब मैं आगे नहीं आ सकता, अब इस जिंदगी का मालिक यीशु है। जब हमें समझ लग जाती है तो फिर हम
पोषण का एक हिस्सा नहीं देते, जिंदगी का एक टाइम नहीं देते, इतवार को इबादत की काफी है, या क्रिसमस आया इबादत कर ली काफी है, या नए कपड़े सिला लिए काफी है, वो मुकम्मल जिंदगी चाहता है हमसे। देखा जो कोई मुझसे ज्यादा किसी चीज को अजीज रखेगा वो मेरे लायक, मेरे लायक है कि नहीं है? आवाज नहीं आई तो फिर क्या करने की जरूरत है? उससे मोहब्बत, और मोहब्बत है दिल से, और मोस्टली हम गाते हैं दिल मेरा ले ले प्यारे यीशु तूने बनाया है, जेब मेरी ना लेना ये मैंने कमाया है। तो फिर अब्लीस तो आएगा, यीशु को तो कुछ हिस्सा दिया है, जब मकम्बल देंगे जिस तरह उसने अपने अकलौते बेटे को हमारे लिए इस दुनिया में भेजा, एक ही बेटा, मंसूबे के तहत, इस मकसद के तहत, ये इंसान जिसको मैंने अपनी शिबी पर बनाया है, ये इंसान जिसको मैंने अपने जैसा बनाया है, ये इंसान जिसके जिसके लिए मैंने मंसूबे रखे हैं, ये इंसान जो मेरी इबादत के लिए है, ये इंसान जो मेरा मुझे जाहिर करेगा इस दुनिया के अंदर, मुझे प्रेजेंट करेगा इस दुनिया के अंदर, बताएगा लोगों को, बेदीनों के अंदर बताएगा, वेट करता है वो तो, इंतजार करता है, लेकिन हम चंद चीजों के लिए हम उस मोहब्बत को ठुकरा देते हैं जो मसीह ने की है। हम सिर्फ अपने काम के साथ काम रखते हैं, लेकिन मसीह के साथ मोहब्बत नहीं रखते। तो जो मसीह के साथ मोहब्बत रखते हैं, अबलीस फिर इंटर नहीं होता, बल्कि उनसे लिखा है कि जितना मगरब और मशरब दूर है उतना दूर रहता है, क्योंकि ये बाइबल के अंदर लिखा हुआ है, तुम्हारे बीच से बीमारियों के इतनी दूर फेंक दूंगा जितना पूर्व से और पश्चिम। ये है मोहब्बत। जब हम मोहब्बत करते हैं तो मैं ये अक्सर कहता हूं कि इमरजेंसी कभी भी कोई प्रॉब्लम हो, खुदा का शुक्र नहीं होती है, छोटा मोटा टेम्परेचर मौसम की वजह से या बद जाती है रेस्टलेस की वजह से हो जाए, तो हम चर्च छोड़ते नहीं है, हम चर्च में ही नजर आते हैं। कोई इबादत चर्च का बंदा ये नहीं कह सकता कि हम मिस करेंगे, हमारी तबीयत खराब है, क्यों? ये हम उसकी मोहब्बत को भूल ही नहीं सकते। जब कोड़े लग रहे थे तो उसने ये नहीं कहा था ये मुश्किल वक्त है, जब मुसीबत थी तो यीशु ने ये नहीं कहा था मुश्किल है, डिसीजन लिया कहा ये इंसान होते हुए, क्योंकि वो एक कॉमन इंसान था, सोचा अगर हो सके फिर भी मेरी मर्जी ना हो बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो, बाप की मर्जी थी कि वो उसके इंसानों के लिए, सब बंदों के लिए जिसके लिए सबर करता रहा, जिनको बनाया अपनी शिबी पर वो कुर्बान करे, बाप ये चाहता था कि और कुर्बानियां देने की जरूरत ना पड़े। ये मोहब्बत है, हमारी कुर्बानी कहां गई? चलिए हम मसीह के लिए क्या कुर्बान कर रहे हैं? ना हमारे पास वक्त है, ना हमारे पास फ्रेंड्स है मसीह के लिए, हमारे पास कुछ भी नहीं है। जब कुछ भी नहीं है तो उसके पास भी आपके लिए कुछ भी नहीं है, फिर जहां पर आपने उसको रखा है आप वहां पर ही होंगे। लेकिन जो छूट जाते हैं, बाइबल में लिखा है वो अब तक जीते रहते हैं, गो वो मर भी जाए फिर भी जिंदा रहेंगे। हालेलुया, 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 बोलो खुदा यीशु मसीह की, बोलो खुदा यीशु मसीह की। तो यहां पर समझ आती है कि कोई हमारे लिए कुर्बान हुआ है। मैं कहता हूं कि कभी को डीपली इस बात को, कभी रिस्कीज को सोचते, जैसे बुआ जी ने अभी सोचा अपनी बेटी और बेटे के बारे में तो उसके आंसू आ गए। कभी आप डीप नाते की तरफ देखेंगे यीशु ने कैसे कुर्बानी हुई। और मैं कहता हूं कि मैं ये स्टेट ये बात कहता हूं, हम कभी शर्माते नहीं है। ये मोस्टली हमारी वो बेटी जिसके लिए बुआ जी रो रही है, और वो मोस्टली कहती है कि देखें हमने अपना साथ देना, आपने अपना साथ देना, थोड़ा काम सीधा रखें। ये याद रखें, ये है मसीह मोहब्बत, कि आप खौफ रखते हैं। तो हम पेरेंट्स कहते हैं, पेरेंट्स कहते हैं कमाओ पैसे जिसे कमाए जाएंगे, तुम्हें बाहर रहते हैं, कभी नहीं कहा कि पैसे कमाए। वो मनादी करते हैं, मनादी करें, खुदा खुद दरवाजे खोलता है। लिखा उसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता, बंद किए हुए को कोई खोल, यानी जो चाहते हैं, लिखा जो चाहोगे तुम्हारे लिए ये है। जब वो आपके साथ है तो दुनिया आपके साथ है। और आज भी हम बात कर रहे थे कि
ये बड़ी मोजाना बात है, हम तुम्हारी तो जिंदगी सारी गवाही है कि 30,000 में पॉल भाई को वीजा मिला यूरोप का। कोरोना के अंदर एम्बेसी बंद, बुला के एम्बेसी वालों को आ जाओ भाई वीजा ला लो, ठीक है यार कमाल होगी। दौद भाई को रेजिडेंस परमिट मिला, फिलिपाइन के अंदर था, बुला के उन्होंने कहा कि पाकिस्तानियों को उस जगह पे जॉब नहीं रखते, एशियन को ही नहीं रखते, लेकिन सोल्जर होम में, लेकिन इसको बुला के उन्होंने कहा, बल्कि अभी भी बुलाते छोड़ते ही नहीं है, कहते आप इधर वापस आए। हम सोच नहीं सकते थे कि बेटी को डॉक्टर बनाए, हम कभी जिंदगी में सोच नहीं सकते। तो मैं कहता हूँ कि ये खुदा का फजल है कि वो दूसरे मुल्क में डॉक्टर बन गया, मैं पता ही नहीं कि एक दिन भी हमने टेंशन लिए हुए कि फीस देनी है उसकी, या उसका किराया देना, या उसको काफी पैसे लेके देनी है। लेकिन हम करते क्या हैं, हम उसके लिए स्ट्रगल करते हैं। जो दोस्त मुझे जानते हैं, कलीसिया जानते हैं, हम इधर ही रहते हैं, कभी सफाई कर रहे होते हैं, कभी मरम्मत कर रहे होते हैं, कभी काम कर रहे हैं, कभी दुआ कर रहे होते हैं, कभी कुछ कर रहे होते हैं, हम उसके लिए जीते हैं। फिर वो हमारे पीछे खड़ा रहता है, फिर वो अपने मोहब्बत को जाहिर करता है जो उसने हमारे साथ की, जिसलिए उसने अपने बेटे को हमारे लिए एक कुफारा बनाया, इज्जी बनाया, ताकि हम उन मुश्किलों से निकलकर हमेशा की जिंदगी के वारिस बन सके। शुक्रिया, खुदा आप सबको बरकत दे। आए आंखें बंद करें और आप में दुआ करेंगे। मेहरबान नहायती जिंदा आसमानी बुजुर्ग बाप, तेरा शुक्र करते हैं इस वक्त के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में बख्श दिया, चंद शब्दों के लिए। खुदा तेरा कलाम बेतसी नहीं लौटता, ये असर दिखाता है जिस भी रूप में आता है, ये कलाम जिंदगियों में सर दिखाए और ये मोहब्बत में मजबूत हो जाए। खुदा खुदा क्रिसमस के मौका पे जैसा कि खूबसूरत दिन आ रहा है, खुदा ये तेरी मोहब्बत की डोरी में बंध जाए, खुदा नया साल इनकी डोरियां लंबी हो जाए, खुदा इनके खेमे वसी हो जाए, खुदा इनकी सोचें वसी हो जाए, खुदा इनके कारोबार भर जाए, खुदा इनकी जिंदगियां भर जाए, खुदा इनके खुदा बिजनेस भर जाए, खुदा बीमारियां जाए, खुदा सोचें वसी हो जाए, खुदा बल्कि बरकत पर बरकत पाए। खुदा खुदा ये मोहब्बत के अंदर कायम रहे और तेरे नाम को जलाल दे सके, इन बातों के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं, मांगते हैं तेरे बेटे अपने मर्जी यीशु मसीह के वसीला से। खुदा के सखाई तो में शरीक होंगे, अय मेरे बाप जो दुश्मन पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बात से आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर होती है जमीन पर भी हो, हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिसमें अपने कर्जदार को माफ कर दें, तुम्हारे कर्ज माफ कर, हमें आजमाइश से मत निकाल बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत चला हमेशा तेरे हैं। खुदा मैं ईमान के साथ इस फूड को तेरे लोग से मसा करता हूँ, उन दो मछलियों पांच रोटियों की तरह इसे ब्लेस करना और तेरे लोग शेर हों और वो नर्जी तेरे जलाल के लिए गवाही बने, जिस तरह उस वक्त गवाही बनी आज भी गवाही हो। और खुदा मुल्क पाकिस्तान के लिए, खुदा हुकूमत के लिए, खुदा सारी इंतजामिया के लिए जिन्होंने आज हमारी सपोर्ट की है, खुदा सिक्योरिटी के अंदर, खुदा जितने भी दोस्त यहाँ पर मौजूद हैं, अदारे मौजूद हैं, उनके लिए मैं खुदा बरकत की दुआ मांगता हूँ। खुदा तेरा पाक रूह ने छुए और बड़ी बरकत दे, जितनी हमने इस प्रोग्राम के हवाले से जितने इमिट किए, खुदा जितने सेशन थे, खुदा उसमें एक एक में तूने हमारी मदद की, खुदा हर तरह के हादसा मुश्किल परेशानी से महफूज रखा, तेरा पाक रूह हमारे साथ रहा। खुदा इस बात के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, ये बरकत लेकर तेरे लोग जाएं और ये बरकत हमेशा कायम रहे, यीशु मसीह के नाम से। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, पाकुर की रफात और शराकत आपसे लेकर हमेशा तक दुनिया के कुल मुकद्दसीन के साथ, खास जमात खानदान घरानों जिंदगियों के साथ आपसे लेकर हमेशा हमेशा तक होता रहे, आमीन। खुदा बाप और बेटे रूह कुदस के नाम से आमीन। मेरी तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से तमाम कलीसिया को, जीजो करब को, क्रिसमस बार, सॉरी बड़ा इवेंट रह गया, इधर टेबल लगाओ, ये तो पहले चाहिए है ना, मुबारक हो, टेबल आगे करें, अभी केक काटेंगे, केक काटने के बाद आप खाना खाना शुरू कर सकते हैं, इबादत खत्म है, सब बैठे रहेंगे, केक काटेंगे।